अहमदाबाद टेस्ट में भारत की पारी और 140 रन से जीत शतक। वीर जडेजा ने झटके 4 विकेट। शुभमन को वनडे की भी कप्तानी। रोहित कोहली शामिल, बुमराह को आराम। बिहार में छठ महापर्व के फौरन बाद चुनाव करवाने की मांग। चुनाव आयोग की टीम के साथ सियासी दलों की बैठक के बाद बोली जेडीयू, एक फेज में हो वोटिंग। युवाओं के साथ संवाद में पीएम ने इशारों में राहुल गांधी पर कसा तंज। कहा कि कुछ लोग कर्पूरी ठाकुर से जननायक का पद लेना चाहते हैं। छब्बीस 11 मुंबई हमले पर चिदंबरम के बयान पर मनीष तिवारी ने कांग्रेस को टेंशन में डाला। बीजेपी भी हमलावर। संबित पात्रा बोले, पाक पर हमले से सोनिया गांधी ने रोका होगा। और कफ सिरप से मौत मामले में आज तक का असर। एमपी में दवा फैक्ट्री पर छापे, इस्तेमाल पर रोक। राजस्थान में ड्रग कंट्रोलर सस्पेंड। काइसेंस फार्मा की 19 दवाइयों पर बैन।